अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो फ्रेंड, ये सवारी कंपनी का ई रिक्शा गाड़ी मेरे पास आया है और ये गाड़ी का जो मेन प्रॉब्लम है, देखिए इसका जो पत्ती है और पत्ती का जो बुश है, बुश बहुत जल्दी ख़राब हो गया है। 1 महीना पहले ही इसका बुश चेंज हुआ था, लेकिन अभी इसका हालत देखिए फिर भी कैसा हो गया। तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ टिप्स बताऊंगा कि पत्ती सही से कैसे लगाइएगा और कैसा करके लगाने से आपका पत्ती का जो बुश है बहुत ज़्यादा दिन लास्टिंग करेगा। ये फुल टॉपिक को लेकर आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो फ्रेंड, आप अगर इस चैनल पर नए हों, इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिए। तो फ्रेंड देखिए, ये गाड़ी में आज ये बुश लगाएंगे हम। देखिए ये ब्राइट कंपनी का बुश है। ये जो ब्राइट कंपनी है ये बहुत बढ़िया कंपनी। ये 4 व्हीलर का जो बुश होता है, आर्म में जो बुश लगता है, सब ब्राइट कंपनी ज़्यादातर मेक करता है ये। तो चलिए इसको कैसे लगाना होगा आज फुल डिस्कस करेंगे। और फ्रेंड, ई रिक्शा का सामने में जो पत्ती फिक्स रहता है वहाँ पे को टोटल 12 पीस बुश लगेगा, ठीक है, दोनों साइड मिला के। और फ्रेंड, जिस गाड़ी का पत्ती में दोनों साइड में झूला लगता है उस गाड़ी में टोटल 16 पीस बुश लगेगा, दोनों साइड मिला के, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए, 1 महीना में पत्ती का हालत कैसा हो गया। पत्ती का जो बुश है, ये बुश पूरा फुल प्ले हो गया था। और क्यों ये प्ले हुआ है आपको आज यही बताऊंगा इस वीडियो में। तो देखिए, ज़्यादातर ये फिटिंग के टाइम में यही प्रॉब्लम होता है इसका। और मिस्त्री जो भाई है जो फिटिंग करता है इसको ही थोड़ा नज़रअंदाज करता है, जिसके कारण ही ये प्रॉब्लम होता है। ये जब टाइट में रहेगा तब कोई दिक्कत नहीं आएगा, लेकिन अंदर अंदर से ये जो बुश है, बुश अंदर से खराब हो जाता है। तो अब एक चीज़ देखिए, ये जो झूला है ये 2 टाइप में आता है। तो पहले तो आपको देखना होगा ये जो झूला है ये झूला सही है कि नहीं। तो ये देख के तो पता चल रहा है कि ये झूला सही है। और ये QHD टाइप जो झूला होता है ये वैसा ही झूला है, ठीक है। देखिए झूला का जो दोनों जो बोल्ट निकला हुआ है ये पूरा सही है, तो ये चेंज करने का भी कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन देखिए ये गाड़ी में ये देखिए एक नया बुश है, ठीक है, ये भी KAP कंपनी का बुश है। तो देखिए जो प्रॉब्लम होता है इस झूला में, ये बुश लगाने से देखिए प्ले कितना ज़्यादा है। तो ये बुश लगाने से कोई फ़ायदा नहीं होगा, जिसके कारण बुश चेंज हो रहा है इसका कोई मतलब ही नहीं रहेगा। और एक चीज़ देखिए, ये जो झूला है ये झूला का जो बोल्ट है इससे थोड़ा मोटा है, ठीक है। तो ये बुश अगर इस झूला में लगेगा तो देखिए कैसा होता है। देखिए इसमें प्ले एकदम नहीं है। ये जब पत्ती के अंदर जाएगा ये टाइट में बैठ जाएगा। तो इसका मतलब क्या होगा, गाड़ी का जो पत्ती का बुश लगाने से जो गाड़ी का जार्किंग जो होता है, जार्किंग ये बुश में प्ले अगर होगा तभी होता है। और ये भी KAP कंपनी का है। तो आपको एक चीज़ ध्यान देना होगा, आपका गाड़ी में अगर ऐसा अगर QHD टाइप अगर झूला रहेगा, ठीक है, तो ये बुश लगाने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। ये जो प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एक चीज़ आपको करना होगा। देखिए इसमें हम अभी ब्राइट कंपनी का बुश लगाएंगे, तो ये भी अगर इसमें लगाएंगे तो भी प्रॉब्लम रहेगा, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, तो देखिए
ये जो आप मेटल बुश देख रहे हो एक लोहा का, ये बुश पहले इसके अंदर लगाएंगे। ये अगर इसके अंदर जाएगा तो पहली बात, ये बुश में कोई प्ले नहीं रहेगा, और बुश खराब होता है अंदर जब प्ले रहता है तब। तो देखिए अभी ये दोनों बुश को, अब ये लोहा का जो बुश है इसमें हम लगा दिए, ठीक है। अब देखिए इसमें कोई प्ले नहीं है, और ये अगर ऐसा करके आप लगाइएगा आपका गाड़ी में, तो ये बुश मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि ये बुश आपका 1 साल के ऊपर जाएगा। अब 1 साल बाद भी जब ये बुश को आप खोलोगे तब भी देखो कि ये बुश एकदम सही है, ठीक है। तो ऐसा करके सब जगह में ही ये बुश को लगाएंगे और अंदर लोहा का बुश देंगे, तब जाके ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा। और अगर अब इसके अंदर अगर ये लोहा का बुश आप नहीं लगाइएगा, तो ये जितना बार भी आप सबसे दामी कंपनी का भी बुश लगाइएगा तो भी ये प्रॉब्लम होता ही रहेगा, ठीक है। और हाँ, इसमें अगर बड़ा QHD छोड़ के अगर मोटा वाला जो झूला होता है वो वाला अगर झूला लगाने से कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। ये ज़्यादातर प्रॉब्लम होता है जो QHD टाइप जो झूला होता है उसमें ही ज़्यादातर ये प्रॉब्लम ज़्यादा आता है। अब ऐसा करके चारों साइड का जो बुश है उसको पूरा चेंज करेंगे। और फ्रेंड, ये गाड़ी का सामने का देखिए, ये जो शॉकर है, शॉकर का काम चल रहा है। देखिए ये शॉकर पूरा जाम हो गया था और जार्किंग में सामने से घर घर करके साउंड आ रहा था। तो ये साउंड ऐसा साउंड था कि लगेगा कि जो नेक में जो बियरिंग है, बियरिंग का प्रॉब्लम है, लेकिन ये प्रॉब्लम बियरिंग का नहीं है, ये प्रॉब्लम शॉकर के अंदर से हो रहा था, बैरल में घिस रहा था, जिसके कारण ये आवाज़ हो रहा था। तो फ्रेंड देखिए, इस साइड में कंप्लीट हो गया। अभी दूसरा वाला जो साइड है वो साइड अभी कंप्लीट होगा। और फ्रेंड और एक चीज़ देखिए, ये जो पीछे का जो झूला है, झूला का जो नाट है, नाट को एकदम कस के टाइट करने का कोई ज़रूरत नहीं है। टाइट भी रहेगा और ढीला भी नहीं रहेगा, ऐसा आपको टाइट करना होगा। ज़्यादा टाइट करने से क्या होगा, बुश का जो बाहरी हिस्सा है वो बाहर आ जाएगा और 2-3 दिन बाद से कच कच करके ऐसा कुछ साउंड आएगा, ठीक है। ये भी आपको ध्यान देना होगा। तो फ्रेंड देखिए, दोनों साइड का जो बुश है, बुश लगाने का काम कंप्लीट हो गया है। अभी गाड़ी को नीचे उतारेंगे, उसके बाद आपको दिखाएंगे इसमें और जर्किंग है कि नहीं। तो फ्रेंड, मैं जो कोई भी वीडियो करता हूँ बहुत ही डिटेल से वीडियो करता हूँ, ताकि आप ये वीडियो को देख के आपको नॉलेज ग्रो हो सके कि कैसा होना चाहिए, कैसा करके काम करना चाहिए। यही चीज़ के लिए मैं इतना अच्छे से आप लोगों को समझाने की कोशिश करता हूँ। तो आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगता है और आपके लिए अगर ये वीडियो हेल्पफुल होगा, तो प्लीज़ अब इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए। और इसके बाद और जो कोई भी वीडियो आएगा सब डिटेल में वीडियो होगा। एक बार देखने से आप वो वाला गाड़ी का फुल काम कर सकते हो, ये मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ, ठीक है।
तो देखिए इसका भी ब्रेक का काम चल रहा है। ब्रेक का जो एडजस्ट करना होता है, दोनों साइड का जो ब्रेक है, ये ब्रेक को एकदम सही से एडजस्ट करना पड़ेगा। तो देखिए लेफ्ट, अभी देखिए दोनों साइड पूरा सही है। अभी इसको नीचे उतारेंगे। तो फ्रेंड्स पीछे का काम अभी पूरा फुल कंप्लीट हो गया है। अभी सामने का थोड़ा काम बाकी है शॉकर का। तो देखिए शॉकर तो पूरा फुल काम हुआ है, लेकिन ये शॉकर में बहुत ज़्यादा कीचड़ जम जाता है, जिसके लिए देखिए यहाँ पे एक प्लास्टिक दे देंगे ताकि ये थोड़ा जो कीचड़ जो जमता है वो थोड़ा ना जमे। इसके लिए देखिए यहाँ पे एक प्लास्टिक दे देंगे। ओके। और अभी तो मेरे पास कोई ट्यूब नहीं है। ट्यूब अगर रहता तो बाइक का जो ट्यूब होता है, यहाँ पे एक ट्यूब देने से सबसे ज़्यादा अच्छा होता है। तो मेरे पास अभी नहीं है, अभी फ़िलहाल प्लास्टिक से ही काम चला लेंगे। ठीक है, तो आप भी अगर ऐसा करोगे तो बाइक का जो ट्यूब है, ट्यूब को यूज़ करो। ठीक है। तो फ्रेंड अभी गाड़ी को जार करके देखेंगे। तो फ्रेंड देखिए पत्ती जैसा जार को होता है, ये गाड़ी भी सेम वैसे ही हो रहा है। बुश में कोई प्ले नहीं है। ठीक है, देखिए पहले जैसा हो रहा था अभी वैसा एकदम ही नहीं है। ठीक है, दोनों साइड आप देख लीजिए पूरा। और गाड़ी पहले बहुत ज़्यादा हिल रहा था, लेकिन अभी एकदम ही नहीं हिल रहा है। ठीक है, देखिए। और फ्रेंड सामने से जो शॉकर है, शॉकर भी बहुत अच्छा वर्क हो रहा है अभी। तो फ्रेंड उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया है। और अब इस वीडियो को अगर पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और इस चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।